आज होगा इंडिया का नंबर 1 छपरी का रोस्ट। गाड़ी बहुत अच्छी लगती है। तभी तो रखी है। ओ बहना अंधा हो गया क्या? दाढ़ी मर्द को होती है, बंजो का नहीं। समझ रहे हो? समझ रहे हो? I know it's fake, pero ven acá. चला जा भोसड़ी के अब गन में कोई कीड़ा खुजा रहा है क्या? ऐसे उछल उछल जा रही है। ये डांस देख के जैसा लग रहा है छपरी भी तुमको देख के शर्म खा जाएगा।